हेलो दोस्तों, राम राम सबको। तो भाई अभी अपना जो प्लांट फिटिंग का बारी चल रहा है, मतलब फिटिंग हो रहा है धीरे धीरे। ये देखो विटामिन टंकी की फिटिंग हो गई, इधर लेग भी लगा दिया। अभी ये ड्रम का बारी है भाई। एक साइड में तो भाई एक्सकेवेटर लगा हुआ है, देखो ये एक्सकेवेटर लगा हुआ है एक साइड में, और एक साइड में ये हाइड्रा लगा हुआ है। इसको उठाना है और आगे लेके जाना है। आगे लेके फिर उसको मतलब जहाँ पे बिठाना है फिटिंग करना, उधर जगह पे मतलब पूरा फिक्स जगह में बिठा देना है। तो दोस्तों देखते रहो भाई कैसे उठाता है कैसे नहीं, ठीक है। और थोड़ा आप लोग अच्छा दिखाते हैं। ये होगा भाई अपना डीबीएम प्लांट का जो ड्राम है ना भाई, इसमें मतलब सब माल मतलब मिक्सिंग होता है, मिक्सिंग होकर मतलब और कार में लोडिंग होता है। तो इधर हाइड्रा लगा हुआ है भाई। ये सब काम ना बहुत धीरे धीरे करना पड़ता है यार। तो पूरा देखते रहो आप लोग कैसे उठाता है कैसे नहीं, ठीक है। और वीडियो में एंजॉय करो भाई, और मेरा वीडियो पूरा देखा करो पूरा भाई। वॉच टाइम मेरा पूरा नहीं हो रहा है भाई, थोड़ा सपोर्ट करो भाई आप लोग। जितना जल्दी हो सकता है भाई उतना जल्दी मेरा सपोर्ट करो, मेरा वॉच टाइम पूरा कर दो यार। आप लोगों पर पूरा भरोसा है मुझे पूरा भरोसा है आप लोगों पर भाई, पूरा कर दो यार। जितना जल्दी हो सके ना उतना जल्दी भाई करवा दो यार आप लोग। और पूरा वीडियो देखो भाई, मैं वीडियो बनाता हूँ आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। पूरा देखते रहो, एंजॉय करो, ठीक है।
तो दोस्तों जो डीबीएम प्लांट का जो ये ड्रम है ना, ये तो अभी मतलब पूरा फिक्स जगह में बैठ गया है। बस इसको थोड़ा बहुत मेजरमेंट करना होगा, उसके बाद पूरा फाइनल तो बैठा दिया है, लेकिन थोड़ा बहुत बस मेजरमेंट करना बाकी रहेगा। और ये रहेगा अपना अपर, जिसमें मटेरियल इसमें डाला जाता है। फिर कन्वेयर का बेल्ट होता है ना, ये सब कन्वेयर का फ्रेम में इसमें बेल्ट आएगा। तो फिलहाल के लिए तो ये भी फिटिंग होगा। ये अभी फ़िलहाल इसे रखा हुआ है, इसका मेजरमेंट करके फिर फिटिंग होगा। लेकिन ये जो है ना, ये पूरा मतलब अभी फिटिंग हो गया। तो आप लोगों को पूरा अच्छे से थोड़ा एक बार दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये देख लो, कुछ इस तरह से ये इसमें ऐसा रहता है, थोड़ा टेपर सेट रहता है। अभी क्या है ना, इसका नीचे में जो ये देखो, ये नीचे में जो कंक्रीट करके रखा है ना, तो ये 6 लेग है ना, 6 लेग है। 6 लेगों का नीचे में ना, इधर नीचे में कंक्रीट होगा। फिर बोल्ट से इसको टाइट किया जाएगा। ठीक है, ये देखो बोल्ट लगाने के लिए 4 होल दिया, इस इधर 2 होल, उस सर में 2 होल। तो इसे मतलब जो जितना भी लेगा ना, लेगों का नीचे में थोड़ा पीसीसी किया जाएगा। पीसीसी करने के बाद पूरा 6 लेगों में ना पीसीसी होगा। उसके बाद ये सब पूरा नट बोल्ट से टाइट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों जितना वीडियो हो सकता है भाई मैं दिखाने का कोशिश किया हूँ आप लोगों को। और आप लोग पूरा वीडियो मेरा देखना कि कैसे इसको पूरा फिटिंग किया जाता है, कैसे नहीं। मैं इसका वीडियो ना, पूरा प्लांट का वीडियो मैं पार्ट करके डालूंगा, अपलोड करूंगा यूट्यूब में। और आप लोग भाई मेरा वीडियो पूरा देखा करना, पूरा देखना भाई। और जितना हो सकता है ना मुझे सपोर्ट करो और मेरा वॉच टाइम पूरा कर दो यार, ठीक है। तो भाई देख लो। और ये भी हो गया अपना विटामिन टैंक, ये भी मतलब फिक्स हो गया है पूरा। देखो इसका भी पूरा लेगो का, पूरा जो नीचे का जो लेगो का पीसीसी है ना, ये भी पूरा होकर तैयार हो गया है। बस इसको थोड़ा बहुत मेजरमेंट करना है और थोड़ा बहुत पैकिंग लगाना है, फिर ये कंप्लीट हो गया। ये फ्यूल टैंक है, ये भी कंप्लीट हो गया है। और ये अपर है, अभी भी बहुत काम बाकी है यार, ठीक है। तो दोस्तों जितना भी हो सका भाई मैं तो आप लोगों को दिखाया। तो मेरा वीडियो पूरा देखा करो और वीडियो को भाई स्किप मत करना, ठीक है। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।